Peter Fox. Hello everyone, I am a builder. Now our house is ready. Let's decide the color. Yellow? No. Purple. His look good. I am a green inspector. ये सीढ़ी कहाँ जाएगी? हाँ, सबसे नीचे. सही जवाब. ओ, साइड में जाओ, नीचे जाओ, और ये सीढ़ी लग गई. और अब उसको उठाओ, उस एक घर को उठाओ, और साइड में जाओ, और नीचे रखो. इसको याद रखो. हाँ, अब ये नहीं लगेगा हमसे. हम सब ये नहीं लगेगा, और इसको ऐसे फेंक दो. अरे फेंको ना. अरे फेंक लो. ये क्या कर लिया? फेंक दो कभी. अरे फेंक दो, रात में फेंकोगे. फेंक दो. अब ये आ गया हमारा. अरे अब इसको लिफ्ट करो. नहीं, यहाँ नहीं, वहाँ करो. नीचे जाओ और इसको ऊपर लो. साइड में जाओ और नीचे करो. नीचे करो. हाँ, सही. और इसको भी उठाओ. नीचे करो अपने क्रेन को, और इसको ऊपर करो. साइड में जाओ और नीचे करो. उसको भी उठाओ, छत को, और लिफ्ट करो उसको ऊपर. साइड में जाओ और इसको सबसे ऊपर रखो. देखो, हमारा हाउस रेडी. ओके, नाउ आई कटिंग दिस ट्री. ओ, मुझे तो लग गई. ओ, फिर से लग गया मुझे. अब ऊपर जाओ, ऊपर जाओ, ऊपर जाओ, ऊपर जाओ. अरे मुझे फिर से लग गई.
अरे चलो मैं साइड हो जाता हूँ। Oh, now I done my work. Let's cut this log and put it into the cutting machine. Put another. This is a last log. If you enjoyed this video, so like, share and subscribe my channel.